हेलो तो गाइस, ये आप देख सकते हो, ये हमारे आने का रास्ता है और ये हम ऊपर चढ़ गए हैं। तो आप ये देख सकते हो कैसे सरिया लगा रखे हैं और कैसे बांध रखे हैं। ये आप पूरा देख ही सकते हो। देखो, मैं आप लोगों को थोड़े आगे जाके भी दिखाऊं। तो ये आप देखो पूरा काम कैसे कैसे हो रखा है, कैसे कैसे कहाँ सरिया लगा रखे हैं। ये आप देखो। ये आप देख सकते हो गाइस, ये देखो। और गाइस, कल लेंटर पड़ जाएगा तो कल हम बनाएंगे वीडियो। तब तक के लिए अगर कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट करना। बाय।